एक लग्जरी क्रूज शिप समुद्र के बीच अपनी जर्नी पर होता है। शिप के अंदर हंड्रेड्स ऑफ पैसेंजर्स एंजॉय कर रहे होते हैं। किसी को भी आइडिया नहीं होता कि कुछ ही देर में ये पीसफुल जर्नी एक नाइटमेयर बनने वाली है। अचानक शिप के आसपास कुछ स्ट्रेंज एक्टिविटी होने लगती है। पैसेंजर्स समुद्र की तरफ देखते हैं, लेकिन उन्हें समझ नहीं आता कि पानी के अंदर क्या मूव कर रहा है। फिर एक मैसिव अटैक होता है और पूरा शिप पैनिक में आ जाता है। लोग डेक पर भागने लगते हैं, अलार्म्स बजने लगते हैं और क्रू पैसेंजर्स को सेफ जगह पहुंचाने की कोशिश करता है। लेकिन डेंजर सिर्फ बाहर नहीं होता, शिप के अंदर भी सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल होने लगती है। एक पावरफुल एक्सप्लोजन के बाद कॉरिडोर्स स्मोक से भर जाते हैं और पैसेंजर्स को समझ आ जाता है कि उनका सेफ एस्केप ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। अब उन्हें समुद्र के बीच एक जायंट प्रेडेटर का सामना करना है। शिप डैमेज हो चुका है, हेल्प डोर है और हर पासिंग मिनट के साथ डेंजर और क्लोज आ रहा है। क्या ये पैसेंजर्स इस डेडली क्रीचर से बच पाएंगे या ये क्रूज उनकी लास्ट जर्नी बन जाएगा? ये कॉन्सेप्ट ट्रेलर है क्रोकोजिला 2027। For more amazing movie updates and recommendations, make sure to like, share and subscribe.